हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज की हमारी कहानी है परी का घमंड। एक समय की बात है, बादलों के बीच एक सुंदर परीलोक था। उस परीलोक में वैसे तो बहुत सारी परियां रहती थी, लेकिन उनमें से एक सबसे सुंदर परी थी जिसका नाम था करिश्मा। करिश्मा परी को अपनी सुंदरता का बहुत घमंड था। जब भी कोई परी उसे कुछ कहती, तब करिश्मा कहती, तुम सबको कुछ नहीं पता, तुम सब बस मेरी सुंदरता से जलती हो। और फिर थोड़ी देर बाद करिश्मा परी से मिलने के लिए बड़ी रानी परी आती है। देखो करिश्मा, वैसे तो मैं तुम्हें मेरे जन्मदिन के लिए आमंत्रित करने के लिए आई हूँ, लेकिन सभी परियां तुम्हारे घमंड की मुझसे बहुत शिकायत करती हैं। रानी परी, ऐसा कुछ नहीं है, वो बस मेरी सुंदरता से जलती हैं, इसलिए आपसे शिकायत करती हैं मेरी। फिर रानी परी का जन्मदिन आ जाता है और उस परीलोक में एक साधु भोजन करने के लिए आते हैं। रानी परी साधु बाबा का स्वागत करती है और भोजन करने के लिए कहती है, और फिर ऋषि भोजन करने लगते हैं। अरे वाकई ये भोजन तो बहुत ही स्वादिष्ट है। अरे परी बेटा, जरा पानी देना। अरे साधु बाबा, क्या आपको मेरी सुंदरता देख के पता नहीं लग रहा कि मैं कोई काम वाली नहीं हूँ? तभी क्रोधित होकर साधु बाबा कहते हैं कि परी, तुम्हें तुम्हारी सुंदरता का बहुत घमंड है, इसलिए मैं तुम्हें श्राप देता हूँ कि तुम जल्दी ही बहुत बूढ़ी हो जाओ। साधु की बातें सुनकर परी पछतावे के कारण रोने लग जाती है और तभी वह बूढ़ी बन जाती है। साधु बाबा, मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। मैंने जाने अनजाने में आपका बहुत अपमान किया है। परी बेटा, तुम्हें तुम्हारी गलती का एहसास हुआ, यही बहुत बड़ी बात है। मैं तुम्हें एक उपाय बताता हूँ जिससे तुम जल्दी ही ठीक हो जाओगी। तुम्हें जंगल में जाके भगवान भोलेनाथ की तपस्या करनी होगी, तभी तुम ठीक हो सकती हो। और फिर जंगल में जाके परी भगवान भोलेनाथ की भक्ति और तपस्या में लीन हो जाती है। हे भगवान, मैं अपने घमंड के लिए बहुत शर्मिंदा हूँ, मैंने सबका बहुत अपमान किया है। परी की बातें सुनकर भगवान भोलेनाथ उससे बहुत खुश हो जाते हैं और परी को फिर से पहले जैसे सुंदर बना देते हैं। परी अपना सुंदर रूप पाकर फिर से बहुत खुश हो जाती है और वापस अपने परी लोक में लौट जाती है। दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।